दोस्तों कि आप Instagram पर रील अप्लोड करते हैं फिर कोई फोटो अगरा कुछ भी डालते हैं तो आपको आपके सभी फ्रेंट के साथ शेयर करना पड़ता है जैसे आपने कोई पोश्ट वगरा रील अप्लोड कर दी अपने Instagram अकाउंट पर वो सभी followers आपके देख पाएंगे को यह वाली रील मेरे सभी friends को सभी followers को शो नहीं होनी चाहिए क्योंकि मैंने यह setting में खुद कर रहा हूं तो आप एक list बना सकते हैं किन-किन लोगों को आप दिखाना चाहते हैं किन-किन लोगों को नहीं दिखाना चाहते हैं तो direct mobile phone की screen पर चलते हैं पहले फिर आपको दिख क्लिक किया और यह रील पर चलते हैं वैसे फोटो वगरा कोई भी आप ले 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 ना मैं तापको एक्जामपल के लिए दिखा रहा हूं यह रील हमने ले लिए अब नेक्ट पर क्लिक करते हैं नेक्ट पर क्लिक करने के बाद आपको एक option आ जाएगा थोडियंस का ओडियं तो यहां पर आपके सभी followers वगरा सभी की लिस्ट है जाएगी वैसे शो हो जाएंगे तो अच्छी बात है नहीं तो आपको सर्च वार में आप पर सर्च कर लेना है उनका नाम जिनको आप स्पेशली एड करना चाहते हैं यह वाला बंदा तो मेरी यह वाली दील पोस्ट को देखना जरूर चाहिए तो यहां पर देख सकते हैं सभी account आपको यहां पर शो हो जाएंगे इस कॉल करके देख लेना सभी account शो जाएंगे कोई नहीं हो बाकि आप जो करेंगे आपको यहां पर शो जाएगा अब डन पर क्लिक कर देते हैं डन पर क्लिक करने वाद शेयर पर क्लिक करते हैं यह एक परसन के साथ शेयर होने वाली है सिर्फ मेरा दूसरा account है जिसका मैं एड़ किया है close friends के साथ तो इस तरह से आप किसी भी friend को add कर स मतलब एक मेरा best friend रही है उसको मैं रील अप शेयर करने थी वो रह गई है वापस कैसे अपने फ्रेंड को add करना है वह आपको रहता हूं पर चलते हैं और जैसे मेरा यहां पर शो हो गई ही जो मैंने अभी upload किये यहां पर आपको एक option लिख जाएगा start लग हुआ है जैसे आ अब कर आपर फ्रेंड लिस्ट के लिए लिस्ट आगई है वापस इसको add और remove कर सकते हैं जैसे मुझे स्कोट आना है रिमूव करना है किसी को add करना जो एड़े करना चाहे?」 करना चाहें कि लेना कोई प्रयलम वाली बात नहीं हूँhero में edit कर सकते हैं किसी भी philosophy list को कभी Cert कर इसको और यह तरीक आपने जिस पर संग को आप यह पर और यह इंगा है तो उमेर कर दो को प्रोससर में आगया होगा है किन लोग के प्रोसस्रिस अच्छा लगा झाल